guys, happy Lohri first of all. Happy Lohri! This is our first Lohri after our engagement और अभी हम दोनों रेडी हो चुके हैं एंड वी आर गोइंग टू अ टेम्पल जो आपको लास्ट वीडियो में दिखाया था त्रिवेणी मंदिर। हम वहाँ पे जाएंगे और वहाँ पे लोहड़ी दहन होती है तो विल जॉइन देम और आपको भी लेके जाते हैं साथ में। वहाँ जाके हम ब्लेसिंग्स लेंगे और एंजॉय करेंगे। देखते हैं कैसा जाता है आज का दिन। Stay tuned with us. Thank you. Bye. ज़्यादा बर्फ है गाइस, जब उसको पूरा अंदर लेके जा रहे हैं और अंदर से चला के बाहर निकले। ओम चंद्रमा चलो जी, आ जाओ जी सब। ओम शिवाय सूर्यादिनभ्यो मन्महागणाधिपतये ओम श्री वाणिहिन्य गर्भाभ्याम श्री सची पुरंदराभ्याम राम देवीनाभ्यो सद्गुरु चरण कमलेभ्यो गायत्री मंत्र बोलेंगे सभी। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि स्वाहा। ओम ज्ञानिनां विद्यासी देवी भक्ति सबलाभ कृष्ण महामय प्रेक्षति स्वाहा। ये समर्पण ऐसी बात है, अभी थोड़ी सी कम हो गई है। वहाँ पे पूरा जल दिया है, आगे से स्टार्ट हुई स्नो का भी हो गया, वो कम हो गया है ना। बढ़िया भी बड़ी लक्ष्मी जी नारायण दुल्ला पट्टी वाला शेर शक्कर पाई कुड़ी दा सालू बाटा। कैसी रही लोहड़ी? फिनोमिनल। हम लोग वी जस्ट अराइव्ड इन दिस टेम्पल और हम अंदर जा रहे थे और पंडित जी बाहर आ रहे थे सारा सामान लेके लोहड़ी दहन के लिए। और बहुत टाइम पे, वी वर सो ऑन टाइम, हमने उनके साथ मिलके जलाई लोहड़ी। We got really lucky. हमने सोचा भी नहीं था कि लोहड़ी अभी स्टार्ट हो जाएगी और हम आए और लोहड़ी स्टार्ट हो गई। दिस इज व्हाट वी वांटेड टू डू टुडे। और स्नो बहुत ज्यादा थी तो यही स्केप्टिकल था माइंड की पता नहीं ये मैनेज कर पाएंगे कि नहीं, बट जैसे ही ये स्टार्ट हुई तो स्नो भी थोड़ी कम हो गई। इट वाज ग्रेट, वेरी नाइस, थैंक यू गॉड। थैंक यू गॉड जी। अभी हम कुछ खाने जाएंगे, बहुत भूख लग रही है, जिनके बाद डायरेक्ट मंदिर आए थे। अब चलते हैं कुछ खाने। हमें नहीं पता कौन सी रेस्टोरेंट हमने जाना है, बट हम कुछ नया रेस्टोरेंट आज एक्सप्लोर करेंगे और आपको उसके खाने का रिव्यू और सब कुछ बताएंगे। Yes. जुड़े रहिए हमारे साथ इसी ब्लॉग में। Hey guys, welcome to
आज हम यहाँ पे आए हैं देसी रोड रेस्टोरेंट में। यहाँ पे हम कभी नहीं आए आज तक, अभी देसी फीलिंग है। आइए देखते हैं। वाह How is this restaurant? It's amazing. It looks really good. This restaurant looks really good. हमने ऑर्डर किया था एक कीमा पाव And और big pasta. और बिग पास्ता कुछ ज्यादा ही चीजी था, फ्लेवर थोड़ा कम था, तो इसीलिए अभी हमने इसको घर जाके अच्छे से अपने स्टाइल में बना के खाना है। तो हम इसको पैक करने वाले हैं। Of course. और ये भी अच्छा था, काफी अच्छा था, बट इसमें मुझे ऐसा लगा ब्लैक पेपर काली मिर्च उसका थोड़ा सा फ्लेवर डोमिनेंट था, तो बट खा लिया मैंने, अच्छा था क्योंकि शायद भूख लगी थी। बट देयर प्रेजेंटेशन इज रियली गुड, एस्थेटिक्स आर रियली नाइस। अभी हमने पानी पूरी ऑर्डर की है, उसकी भी प्रेजेंटेशन बहुत अमेजिंग है। चेक इट आउट। लेट्स सी हाउ इट इज। अच्छा है, पानी इतना स्पाइसी नहीं है, पर ठीक है, अच्छा है, कोई भी खा सकता है। So next thing that we ordered is panna and chili garlic bongos. Food was okay, but not up to our expectations of it. Momos बिल्कुल वैसे नहीं थे जैसे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे. It was tossed in tomato sauce rather than chili garlic sauce, what it was written. So वो हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगा. तो बाकी वो ड्रिंक के बारे में क्या ख्याल है आपका? वो मैंगो, मुझे आई डिडंट लाइक इट पर्सनली बिकॉज आम पन्ना वो उसका अच्छा था, इंडोनेशियस का, इसका मुझे नहीं अच्छा लगा. मुझे आई डोंट नो व्हाट दे पुट इनसाइड बट आई डिडंट लाइक इट. 6 out of 10 maybe. रेस्टोरेंट की एम्बियंस 10 on 10, प्रेजेंटेशन फूड की भी 10 on 10, वाइब बहुत अच्छी थी रेस्टोरेंट की, सो वो भी वी कैन अग्री टू इट कि अच्छी थी. बट फूड, there was something missing in every item we ordered. Yeah, and it is expensive, which is why हम यहाँ पे वापस नहीं आएंगे. नहीं तो हम में भी वापस आके कुछ और ट्राई कर लेते, बट हमको बहुत एक्सपेंसिव लगा. बट it's okay. All right. We hope आपको हमारा आज का व्लॉग अच्छा लगा. आपने भी हमारे साथ एंजॉय किया जितना हमने एंजॉय किया आज, राइट? बिल्कुल. So this is how you celebrate Lohri in Canada. Basically यहाँ पे भी मंदिर हैं जहाँ पे आप जा सकते हो और वो सब करते हैं जो इंडिया में हम लोग करते हैं. तो अच्छा लगता है अपने ट्रेडिशन और अपने कल्चर के साथ ऐसे फेस्टिवल्स पे खास करके जुड़ के. So yeah, we hope you guys enjoyed because we enjoyed a lot. Lohri, food and everything. And hope you also enjoyed with your families in your city, wherever you are. On that note, see you in the next video, in our next vlog. तब तक के लिए take care of yourself. शब्बा खैर, जय माता दी, जय श्री राम. Bye. जुड़े रहिए हमारे साथ इसी व्लॉग में, इसी व्लॉग. I hope we hope. We hope the Desi road. We're taking the Desi road. The Desi road. Oh yeah, the Desi road. Desi.